दोस्तों, यह बत्तख बहुत मेहनती है और रोज ठेले पर सब्जी बेचती है। एक दिन सब्जी बेच रही थी, तभी कुछ कुत्ते उसके ठेले के पास आते हैं और सब्जी लेकर भागने लगते हैं और तोड़फोड़ मचा देते हैं और ठेले को पलट देते हैं। बत्तख यह सब देखकर रोने लगती है और पुलिस स्टेशन में फोन लगाकर पुलिस को बुलाती है और पुलिस आती है। बत्तख पुलिस को सारी बात बताती है। पुलिस बत्तख की बात मान लेते हैं और पुलिस कुत्तों को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाते हैं। यह क्या, आपने इस बत्तख के लिए अभी तक एक लाइक नहीं किया?